बहुत ಸೇವಜ ನೇನ್ पुनका की नत्ता ना पारित है ना नत्ता गोत्रा अवेकून पुन्हा जरुरी म्हणता अदेन पुनका आणि मावा जो पेन सिस्टम और मावा रीति-नीति जो इपे बहुत ज़्यादा डोले मालाता तो इदिन माकुल पुंदाना बहुत जरुरी म्हणता और तरीकत आणि मात जो मावा पुराना रीतीतून सारखेला परकटावे इगा अगर माट पिहतात ना अगर इ मावा सिस्टम अगर पिया तो मुन्ने जो सब डोले मार तो तेन मात तरीकत जरूर आणि जो मावा सिस्टम जो मंदाय नेन जो कराया तुरंत जो मावा सिस्टमिक ते है ना नता नियम सगगारू संबंध अक्को मामा तीन पुंदाना बहुत जरूरी म्हणता की तेना मतलब बताता है ना तीन पुंदाना बहुत जरूरी म्हणता और नता नता आणि निमट पुंतरी है ना नता जो अक्को मामा या बतातो तो नता आता तो ईद नता जैसे कि नतातून पुंदाना और नियम से ताकाना सगगारू पंडाना संबंधित अक्को मामल तो पुंदाना तो एरा जो अक्को मामल हिकेडो राहतो और हिकेडा हिके राहतो है ना एरा अक्को मामल एलो राहतो है ना एरा इस सब जानला अक्को मामल हिके राहतो और एरा जो अक्को मामल हिके राहतो है ना एरा अक्को मामल और एलो रांदूर और एरा अक्को मामल और एलो रांदूर तो इदेन इधे मावा सबसे ज़्यादा जो सिस्टमिक मावा पेन व्यवस्था सबसे बिगड़ा क्या है ना तो इपे इदेन पुंदाना बहुत जरूरी म्हणता की दर्रो अनकोराम बता रहा तो दर्रो अनकोराम अको मामला एरा अको मामल एलो रांदूर और एरा अको मामल एलो रांदूर तो वैसे सिस्टमेटिक जो पेन सिस्टम पे जो मनता मती बहुत जगह पुनः रायतोर या पुन मियलिंग इता आता जो डोली मारता है ना जैसे कि दरवान आचला जब मरमी क्या नु तो सिस्टम जो करा पाया पेन व्यवस्था मारायचा इथे जो पेन सिस्टम जो पेन व्यवस्था जो म्हणता ना जो पेन जो दोस्तां की इकेडा लेया इकेओला पात्री आणि इकेडा लेया इकेओला पात्री ऐसे पेन जो सिस्टमिक तो सितंग मती जो मावा सिस्टमिक या मावा जानकारी सिलवन काजी या पुनी मियालिंग भी क्या है तो ट्रेना जो नत्तातून माने मार रहा था बहुत जगह जैसे कि पर्चा पी और मातलाम जब मरमी के अनुर तो एरा जो अकुमा मलायनुर आयोर है ना एरा अकुमा मला आयोर आयनुर और एलोर जब एरा से तो मरमी के अनुर तो एरा भी अकुमा मत आयोर आयनुर इसलिए जो पेन सिस्टम जो तू सीता ही हिकेडा जो लेया हिके ततला पातली हिकेडा जो लेया पियोला पातली अकुमा मलायता हिकेडा हिके तू सिलियाता है ना ऐसे सिस्टमिक मानता इदेन पुंदाना बहुत जरूरी मानता ना ज्यूरी आचला एलोर ही क्या के हिला पातो नेताम बुई एकम दुग्गा हिड़कू पुरेटी कड़ियम नुरुटी परचापी दुर्वा ओवाची दरपट्टी हालामी नरे मरापी काउडो हातलाम मळाव उइके पटावी उसेंडी उरा वट्टी ओया ऐसे ये लोग दर्रो आचला बुई दुग्गा कोरेटी नुरुटी दुर्वा दरपट्टी नरे काउडो मंडावी पटावी उरा ओया ये लोग सब जन ही केटा जो बुद्धे भी गोत्राता लेया ओला पारतो इकेडोर माने ये जितना वेस्टन ये लोग इकेटा बुद्धे भी लेया ओला पारतो और ये लोग पुराम जोरी नेतम टेकम हिड़कू कड़ियाम परचापी कवाच हलामी मरापी मातला मुइके उसेंदी वटी मळकाम कुमोटी ये लोग सब जन हिकेडा लेया हिकेतला पारतो ऐसे जो सिस्टमेटिक तुसले आता पर तेना नियमतून मारिला आहे तो माने इदेन मारहाना आयो इदेन पिसाना सिस्टमेटिक निमट खुद भी सोची कीमता इदेन ज्यादातर मोबाइल का माध्यम से कि बोरे ईद नाता गोतातून माने मायो रायतो कि दरो बुई बातो रायतो कोई मतलब फिले ऐसे लेखा जब किया तो अदेन ना वह तो ना कि नेम जो मात किया तो रटना जो कोणांग फिस्ता लेखा जो आज नेण माकून समझवायो बाकी वाय ना दिया ते पेन सिस्टम पे बहुत ज़्यादा दिक्कत आया था ಈಗ जो
हिके जब मर्मिंग क्या की तो वायना दिया तो बहुत दिक्कत आया। नेंड जो समझ आया था ना पर नार्थ दिया बिल्कुल बहुत ज़्यादा तकलीफ आया ऐसा आया था। और हिके डोर भी ऐसे कि हिके अगर मर्मिंग करते तो बहुत तकलीफ आया कि नेंड ठीक मंदिर पर वायना दिया थी तो हिके बहुत तकलीफ आया था। वायना दिया थे बहुत ज़्यादा तकलीफ आया। इसलिए हिका के डा जो तोसा ना है ना इसलिए वह है तो ना कि तेना जो हिके जो मंतरित हुई बोले इतना पाड़ दे हिके जो पाड़ ईद पाड़ दर जो मंतरित तो इदेन ईद पाड़ दर जो मंतरित तो हिके डा जो हिके निमत अच्छा से होडात आणि जो मिकून समजते वाया की बोर मावा अक्को मामा लागतो और बोर आयो और हिके डोर बी है ना हिके डा तो पूरे चीने माम की मावा जो पेन सिस्टमिक ते जो चले मायना जो जरूरी म्हणतात तो हिकेटा पाडतून हिकेडोर पुंगानू हिकेडा पाडतून पुंगानू हिकेडा पाडतून करेला पड़ा और हिकेडा पाडतून आणि जो मावा पेन सिस्टमिक ते चले माला पात्र है ना तभी आया जो मात अगर पुनवा टाइकट की इचोमेटे मान के चलो नाना हला में आंदन और नाकुन पता हिले कि नाना हला में आंदन पर नाना बोध पाड़दा जो नाना ले आता का ताना बारी ते अगर नाना पुनो नायका तो गड़बड़ तो आया है ना अगर नाना हला में आंदन और नहीं तम ले तत्कन तो सिस्टम सिस्टमिक मरायता तो इसलिए पुंदा ने जरूरी आंत की नाना अगर हला में आंदन तो हिकेटा ले तत्का या हिकेटा तेना बारी ते पुंदा ने बहुत जरूरी मानता तो ईदेन पुन्हा करियाना बहुत आवश्यकता म्हणता मी कुन सभेजन कुन कुबे कुबे सेवा जोहार किस इगाय नेटा वीडियो आखरी किया है तुना